हेलो दोस्तों। तो कैसे हो आप लोग। आज गूगल पिक्सल 3 के बारे में एक लीक वीडियो है मेरे पास, तो आज मैं उसी के बारे में आपको कुछ डिस्कशन करना चाहता हूँ। जो इसकी डेट थी वो तो चली गई, पर अब 4 अक्टूबर को इसकी रिलीज़ डेट है जब हमें दिखेगा ये फ़ोन को। जिस बंदे ने अनबॉक्स किया है उसने अपना फेस तो दिखाया नहीं, पर काफ़ी अच्छे से अनबॉक्स कर रहा है। तो जो आपको ये फ़ोन मिलेगा, तो इस फ़ोन में एक बहुत बड़ी सी चिन्ह है जिसे नॉच कहते हैं। आईफोन की तरह कॉपी कर रखा है गूगल ने, जबकि गूगल बहुत बड़ी कंपनी है, जबकि गूगल को अपना कुछ डिफरेंट करके दिखाता। जैसे फाइंड एक्स आया था अभी ओप्पो का, काफ़ी अच्छे फ़ोन आए थे अभी, पर गूगल ने अभी भी सिंगल कैमरे पे दे दिया अपना फ़ोन। जो गूगल का सिंगल कैमरा होता है वो आपको पता है बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो कोई बात नहीं, ये सबको टक्कर दे देगा। तो जो इसमें मिलेगा आपको, सीधे इसमें पी मिलेगा, इसमें सीधे पी का अपडेट आएगा, उसके बाद आपको क्यू का अपडेट आएगा। इसमें जो लीक अपडेट है उसको क्यू का है, पी का अपडेट तो इसके अंदर पहले से ही होगा। पर फ़ोन में आपको नेविगेशन जेस्चर दिख रहा है नीचे। ये फ़ोन काफ़ी ज़बरदस्त है। तो हम इस फ़ोन की अब रिलीज़ डेट देखते हैं कब तक आती है। इंडिया में तो काफ़ी लेट आएगा। जो कि गूगल पिक्सल 3 फ़ोन होगा उसमें आपका अभी 4 GB रैम के साथ अवेलेबल होएगा, क्योंकि सब जानते हैं अभी भी 6 GB रैम को गूगल का फ़ोन 4 GB में आराम से टक्कर दे देता है। पर जो इसकी बड़ी बात है वो इसमें नॉच इसकी काफ़ी बड़ी नॉच दे रखी है। उसमें अब आपको पता नहीं कौन कौन से फीचर्स मिलेंगे, पर जो भी है फ़ोन काफ़ी अमेजिंग है दोस्तों। अगर बात करें गूगल के कैमरे की, तो आपको पता है 1.8 का अपर्चर के साथ आएगा ये, जो कि लो लाइट काफ़ी अच्छे से हैंडल कर लेगा। और गूगल के फ़ोन में सबसे पहले अपडेट आ जाता है, ये भी आपको पता है। पर जो भी है इस वीडियो में आप देख सकते हो पूरा लीक फ़ोन है ये। अभी इसकी लीक पिक्चर्स आई है, वीडियो आई है। जो भी है इसका वेट करना अगर आप लेना चाहते हो तो। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस बहुत सारी लाता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।